Good morning to all. Dear students, this is me, Onkar Verma, lecturer English from Diet Chamba. And today in this session, we will discuss about the types of reading. But before we should start the topic types of reading, I think it is necessary to have the concept of reading. It is necessary to understand what is the meaning of reading. As you know that in language learning, we generally focus on the four skills: listening, speaking, reading, and then writing. So I think we all know about the concept of four skills in language learning. But as far as the skill of reading is concerned, we must know the conceptual meaning of the word reading. Reading is described as looking at the printed or written symbol, observing it, and then translating in an appropriate sound. This spoken sound is associated with some object for which it stands. I mean to say, from these lines, it is clear that what is reading? Reading is just to have a look on the symbol that is printed on a book. Because until and unless we do not the structure, or we are not familiar with the structure of any symbol, we can't say, yeah, we can't associate a particular sound with that symbol. Reading में हम देखते हैं कि जब हम किसी भी language को initiate करते हैं, तो एक beginner के लिए, जिसने अभी अभी जो है वो language सीखना start किया है, for example, we take the example of pre-primary children. Suppose a child enters in the school, and we just have to initiate the learning of English language. Then the symbol of English alphabets, for example, A, B, C, D, etc., are just a picture for the child, or just a symbol for the child, because the child does not know what is the particular sound behind that symbol. So जब तक बच्चे को ये पता नहीं है कि इस symbol के पीछे जो है वो क्या sound है, तब तक जो है वो हम बच्चे को जो है वो reading नहीं करवा सकते. या अगर रीडिंग करता भी है बच्चा, तो रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की जो हम बात करते हैं, वो नहीं हो सकता. सो ये हमने जो अभी लाइंस पढ़ी हैं, रीडिंग इज डिस्क्राइब्ड एज लुकिंग एट द प्रिंटेड और रिटन सिंबल. जो एक सिंबल, जो साइंस हैं, जो एक बुक पे दिए हुए हैं, सबसे पहले रीडिंग के प्रोसेस में हम अ रीडर जस्ट ऑब्जर्व द सिंबल एंड देन he translate the symbol into a particular sound, and that sound, that spoken sound, is associated with some object for which it stands. जो sound है वो किसी ना किसी object से related है, जिसके लिए वो sound बनी है. So we can say that reading consists with three elements: symbol, sound, and sense. For example, a student read a word cat.
ही लुक्स एट द सिंबल, ट्रांसलेट इट इंटू साउंड विच स्टैंड्स फॉर एन एनिमल कैट एंड ही विजुअलाइज द ऑब्जेक्ट बिहाइंड द साउंड। हम कह रहे हैं कि सपोज करो एक वर्ड है कैट, वो उस कैट वर्ड का जो सिंबल है मींस जो CAT लिखा हुआ है उस सिंबल को बच्चा देखता है, ऑब्जर्व करता है, फिर हम उसको उस सिंबल की साउंड बताते हैं कि ये जो सिंबल है CAT इसकी जो साउंड है वो है कैट। और कैट क्या है? कैट स्टैंड्स फॉर एन एनिमल। और साथ में अगर हमने वो वर्ड बच्चे को सिखाना है तो हमारे पास एक कैट की पिक्चर भी होनी चाहिए, सो दैट कि बच्चा जो है वो उस सिंबल के, उस साउंड के और उस ऑब्जेक्ट के बीच में एक रिलेशन जो है वो बना पाए, सो दैट इन फ्यूचर जब भी कैट वर्ड जो है वो आता है तो एकदम से वो साउंड पहचानेगा, सिंबल पहचानेगा एंड इमीडिएटली द चाइल्ड विल बी एबल टू विजुअलाइज द ऑब्जेक्ट, विजुअलाइज द पिक्चर दैट दिस वर्ड इज एसोसिएटेड विद एन एनिमल एंड दैट इज कैट। सो वी कैन से दैट इन रीडिंग प्रोसेस देर आर थ्री एलिमेंट्स, सिंबल, साउंड एंड सेंस। वी कैन अंडरस्टैंड दिस these three elements from this picture as symbol, and symbol ke after there will be a symbol, and after observing the symbol the child will produce the sound associated with that symbol, and after sound, after producing the sound, the child will try to understand the meaning of that sound or meaning of the object which is associated with that sound. So these three elements are interlinked with each other and which gives the complete meaning of the reading. So mechanics, there is some mechanics which is involved in the process of reading. First, the acquisition of proper eye movement. रीडिंग के लिए हमें बच्चों की जो आई मूवमेंट है उसको प्रॉपर जो है वो सिखाना है। द एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर आई स्पैन, आई स्पैन मीन्स द डिस्टेंस बिटवीन द टेक्स्ट और द आई, द डिस्टेंस शुड बी एप्रोप्रिएट, ओनली देन द रिटन सिंबल विल बी विजिबल टू द रीडर। The ability to translate visual symbol into sound. From reading, we just have to develop this ability in the students to visualize the symbols and translate the symbols into the particular sound. And the fourth is the ability to associate the meaning with the sound. And lastly, the students have to understand the meaning of the sound they have just spoken. So this is the mechanics which is involved in the process of reading. According to W.S. Gray, there is a definition given by W.S. Gray about the reading. He says, reading is a form of experience. It brings us in contact with the minds of great authors with a written account of their experiences, their life records, and advancement made by them in various fields. Reading is having a great importance in the learning of any language, and from reading only we can learn about the life record of the various scholars, the various educationists, and this is only through the process of reading that we update our knowledge. We can study the past
हिस्ट्री, वी कैन स्टडी द प्रीवियस थिंग्स थ्रू द प्रोसेस ऑफ रीडिंग. सो सिमिलरली प्रोफेसर गांची एंड त्रिवेदी रिमार्क्स अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ रीडिंग स्किल. इन फैक्ट एजुकेशन ऑफ चाइल्ड इज इम्परफेक्ट अनलेस ही इज इक्विप्ड विद द एबिलिटी टू रीड, टू डेसिफर, टू इंटरप्रेट एंड टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेंट ऑफ अ रीडिंग मेटीरियल. सो आई थिंक यू ऑल ऑफ नाउ वेल कन्वर्सेंट विद द मीनिंग ऑफ द वर्ड रीडिंग. नाउ वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट part of this question, and that is types of reading. Mainly there are four types of reading: silent reading, loud reading, shared reading and guided reading. So we will take up these readings one by one and we'll try to understand the meaning and importance of all of these four types of reading. So first of all we will take up the silent reading. Silent reading, as itself the name in itself suggesting that it is the reading in which no sound is produced. It is also called the library reading. And the silent reading has the following features. This is fast reading. Silent reading obviously is a fast reading and no sound is produced. While silent reading, we read silently. Even without whispering, even without the movement of our lips, it is meant only for the reader. Silent reading is only meant for the reader. It is helpful in creating concentration and deep understanding. And it is beneficial at higher level. Higher level, only the students studying at the higher level, they will be able to perform this type of reading because this needs a greatest concentration and this need a greatest patience. So it is only beneficial at the higher level. It cannot be initiated at lower level. Lower level पे इसको नहीं हम करवा सकते क्योंकि छोटे बच्चे जो हैं वो बड़ी देर तक कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे और ये भी संभावना है कि वो साइलेंट रीडिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. दिस इज ऑल्सो ए क्वेश्चन. सो इट कैन नॉट बी इनिशिएटेड एट लोअर लेवल. इट डेवलप्स इंटरेस्ट इन रीडिंग. इट इज अ टाइप ऑफ विस्परिंग टू वन सेल्फ. ये एक तरह की विस्परिंग है जो हम अपने आप से करते हैं. द स्टूडेंट्स आर एब्सटेन फ्रॉम मेकिंग नॉइस, विस्परिंग एंड मूविंग लिप्स. इवन के साइलेंट रीडिंग में जो है वो हम ना तो किसी तरह की आवाज़ होगी ना विस्परिंग होगी और इवन जो है वो मूविंग ऑफ द लिप्स विल इज ऑल्सो एब्सटेंड. मीन थ्रू व्हेन वी आर परफॉर्मिंग दिस टाइप ऑफ रीडिंग देर विल बी द स्टूडेंट विल गिव अ ग्लैंस ऑन द लाइन ऑन द टेक्स्ट and will try to understand the things in the mind only. No need to stop at punctuation marks. So these were the features of silent reading. Now objectives of silent reading. Why should we initiate or why should we make the students to be able to do the silent reading? There are some reasons. First is to avoid disturbance to others because साइलेंट रीडिंग जो है वो कहीं भी बच्चों को करवाई जा सकती है और इससे जो है वो जो और कहीं कोई जो है वो सामने बैठा है या कोई और जो है वो रीडिंग कर रहा है तो उसमें जो है वो इसको किसी तरह की डिस्टरबेंस नहीं होगी. टू इनेबल स्टूडेंट्स टू रीड विद स्पीड, ईज एंड फ्लुएंसी. साइलेंट रीडिंग जो है वो रीडिंग स्पीड को बढ़ाती है और फ्लुएंसी को. टू मेक स्टूडेंट्स टू रीड विद कॉम्प्रिहेंशन. पढ़ते पढ़ते किसी चीज़ को समझना है तो वो केवल साइलेंट रीडिंग से ही हो सकता है. इट इंक्रीजेस द कॉम्प्रिहेंशन लेवल ऑफ द स्टूडेंट एंड इट एक्सपेंड देयर वोकैबुलरी एंड इट क्रिएट्स इंटरेस्ट. इट गिव द लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ऑल्सो इट इन्हेंसेस द
नॉलेज ऑफ द स्टूडेंट्स। नेक्स्ट इज द प्रोसेस ऑफ साइलेंट रीडिंग। हाउ अ चाइल्ड गोज थ्रू द प्रोसेस ऑफ द साइलेंट रीडिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल इन दिस टाइप ऑफ रीडिंग टीचर विल एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ दिस रीडिंग। द टीचर विल फर्स्ट एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ दिस रीडिंग मीन्स द टीचर विल टेल द स्टूडेंट्स हाउ दे हैव टू डू द साइलेंट रीडिंग। साइलेंट रीडिंग में उन्होंने किस तरह से जो है वो करना है, कैसे पढ़ना है, ये टीचर जो है वो बताएगा। आफ्टर दैट आस्क स्टूडेंट्स टू रीड अ पैसेज। पैसेज विल बी गिवन टू द स्टूडेंट्स फॉर रीडिंग। द टीचर विल सुपरवाइज द स्टूडेंट्स एंड देयर पोस्चर्स। व्हेन द स्टूडेंट्स आर रीडिंग साइलेंटली इट इज द ड्यूटी ऑफ द टीचर टू सुपरवाइज द students whether they are reading or not, and the teacher will also check their postures, whether they are sitting properly, whether they are holding their books properly or not, and after that will give sufficient time for reading, and in the last the teacher will ask some questions, simple questions, to check whether the students have read the passage or understood the passage properly or not. The teacher can ask some questions in between the process of silent reading also. It will ensure the teacher that the students are reading. Precautions to be taken while silent reading. Silent reading करते समय कुछ चीज़ें हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी। First of all, select interesting, simple and short paragraph for reading in the beginning. Attention to be paid to weak students. Individual attention. Teacher should gradually change the level of paragraph from simple to complex and known to unknown. In the beginning, the teacher should select a simple paragraph and gradually he should move to the next level. And in the beginning, the teacher should select a paragraph with which the students are familiar, and after that the teacher can go to the higher level. Give necessary directions from before reading. Ask simple questions in between to ensure their concentration. Or also the teacher should ask some comprehension questions in the last. And time given should be according to the level of the student. And level means standard of the students. Now there are some merits and demerits of silent reading. As far as the merits are concerned, silent reading saves time and energy. It creates interest in reading. It ignores translation method because the students are reading silently and simultaneously they are understanding the things which are given in that particular paragraph. And they are understanding the things in the same language. So there is no need to translate the things. This type of reading can be used in public places even. And this is helpful in developing comprehension. It is beneficial at higher stages only. There also remain some demerits in this type of reading. As this is not useful for beginners, this is the greatest demerit of this reading. It ignores pronunciation and orality. We cannot check whether the pronunciation of the students is correct or not correct through if they are performing the silent reading, and we can't correct the mistakes, or we cannot check the oral aspect of the language. If the silent reading we are repeating, we repeat the silent reading again and again, then it will become boring. Teacher cannot supervise properly, and obviously it ignore the speaking skill. So this is all about the silent reading. Now we will come to the next reading, and that is loud reading.
लाउड रीडिंग इज जस्ट ऑपोजिट टू द साइलेंट रीडिंग. इन दिस टाइप ऑफ रीडिंग, रीडिंग इज डन लाउडली एंड ओरली बाय द टीचर और स्टूडेंट्स. इट इज इंट्रोड्यूस्ड व्हेन द स्टूडेंट स्टार्ट्स अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ वर्ड्स, स्मॉल सेंटेंसेस एटसेट्रा. मीन्स हमने लाउड रीडिंग जो है इट इज जस्ट ऑपोजिट टू साइलेंट रीडिंग. इसमें जो है वो लाउडली टेक्स्ट को पढ़ा जाता है, वेदर द टीचर इज रीडिंग और द स्टूडेंट्स आर रीडिंग. दोनों जो है वो लाउडली जो है वो पढ़ेंगे. और ये तभी शुरू की जाती है जब बच्चा जो है वो वर्ड्स और कुछ छोटे सेंटेंसेस को समझना जो है वो शुरू कर देता है. मीन्स के ये जो है वो दिस टाइप ऑफ रीडिंग कैन बी इनिशिएटेड एट द लेटर स्टेज, नॉट इन द बिगनिंग. ऑब्जेक्टिव्स ऑफ लाउड रीडिंग, व्हाई शुड वी इनिशिएट द लाउड रीडिंग और ओरल रीडिंग टू द चिल्ड्रन. नंबर वन, बिकॉज दिस टाइप ऑफ रीडिंग टीच द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन. बिकॉज द चिल्ड्रन आर स्पीकिंग लाउडली, दे आर प्रोनाउंसिंग द वर्ड्स लाउडली, सो वी कैन चेक देयर प्रोनाउंसिएशन, वी कैन चेक देयर स्पीकिंग हैबिट्स, वी कैन चेक देयर स्ट्रेस एंड इंटोनेशन एंड रिदम. ऑल द स्पीकिंग कॉम्पोनेंट्स कैन बी चेकड थ्रू लाउड रीडिंग टू टीच रीडिंग विद कॉम्प्रीहेंशन और रीड विद एक्सप्रेशन. बिकॉज वेन द चिल्ड्रन आर स्पीकिंग लाउडली देन ऑब्वियसली देर विल बी सम एक्सप्रेशन ऑन देयर फेस. सो इट दिस टाइप ऑफ रीडिंग टीच द रीडिंग विद एक्सप्रेशन टू गिव प्रैक्टिस इन स्पीकिंग एंड इट प्रिपेयर द स्टूडेंट्स फॉर साइलेंट रीडिंग एंड लाउड रीडिंग डेवलप द रीडिंग गुड रीडिंग क्वालिटीज. नाउ द प्रोसेस ऑफ लाउड रीडिंग. लाउड रीडिंग में किस तरह से जो है वो चीजें एक अध्यापक जो है वो किस तरह से इसको करेगा. लाउड रीडिंग में पैराग्राफ विल बी गिवन फॉर द लाउड रीडिंग, बट बिफोर द स्टूडेंट स्टार्ट द टीचर विल फर्स्ट गिव द मॉडल रीडिंग टू द पैराग्राफ. और इवन द टीचर कैन गिव वन और टू मॉडल रीडिंग टू द पैराग्राफ. आफ्टर दैट लाउड रीडिंग विल बी गिवन बाय द स्टूडेंट्स. टीचर Now the teacher will ask some comprehension questions and in the end teacher will also explain the meaning of the paragraph. Now some precautions to be taken while loud reading. First, it should be given after model reading. First, the teacher will give the model reading and after that he will ask the students to read the passage loudly. Passage should be taken from taught language. जो language पढ़ाई गई है या जो हम पढ़ा रहे हैं उसी language से जो है वो passage लिया जाए. Comprehension question should be asked after loud reading to ensure whether the students have understood the meaning of the passage or not. Next, teacher will make the correction. As the teacher is listening the student, so he will make the prompt correction. If the student is committing any error, if he is committing any mistake in pronunciation, if there is any error in his speaking skill, then the teacher will correct the student there and then. Reading speed should be normal in beginning. Special attention should be paid to the given student, weak students. Pronunciation drill should be given before loud reading. Teacher should ensure that the students are standing or sitting in right postures, holding books properly. While reading, the student should
होल्ड द बुक प्रॉपरली टू एनश्योर द आई मूवमेंट एंड प्रॉपर आई स्पैन. वेदर द स्टूडेंट इज सिटिंग और स्टैंडिंग हिज पोस्चर शुड बी करेक्ट. सम मेरिट्स ऑफ लाउड रीडिंग. इट डेवलप द स्किल ऑफ स्पीकिंग ऑब्वियसली. डेवलप द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन. ट्रेन सेंसरी ऑर्गन्स ईयर्स आईज एंड माउथ बिकॉज ड्यूरिंग लाउड रीडिंग द स्टूडेंट इज यूजिंग दीज थ्री सेंसरी ऑर्गन्स साइमल्टेनियसली. ही इज लिसनिंग ऑल्सो. ही इज लुकिंग ऑन द प्रिंटेड सिंबल एंड विद द माउथ ऑर्गन्स ही इज स्पीकिंग द पर्टिकुलर साउंड्स. लाउड रीडिंग डेवलप द हैबिट ऑफ लर्निंग थ्रू इमिटेशन. लैंग्वेज इज ओनली लर्न थ्रू इमिटेशन. सो द टीचर इमिटेट द टीचर. द स्टूडेंट इमिटेट द टीचर. द टीचर विल गिव फर्स्ट द मॉडल रीडिंग टू द लेसन एंड द स्टूडेंट विल लिसन केयरफुली एंड थ्रू दिस लिसनिंग ही विल दे विल इमिटेट द थिंग्स एंड विल ट्राई टू स्पीक द और विल ट्राई टू रीड द पैसेज लाउडली. रीडिंग इज ऑडिबल सो प्रॉम्प्ट करेक्शन कैन बी मेड. द टीचर इज लिसनिंग द स्टूडेंट्स इंडिविजुअली एंड सो द प्रॉम्प्ट करेक्शन इफ देयर रिमेन्स एनी एरर्स इफ देयर आर एनी मिस्टेक्स देन द टीचर कैन करेक्ट देम. इट डेवलप द सेल्फ कॉन्फिडेंस इन द स्टूडेंट्स एंड डेवलप द स्किल ऑफ स्पीच एंड डिलीवरिंग लेक्चर्स. लाउड रीडिंग डेवलप द स्किल ऑफ स्पीकिंग and delivering lectures in the students. So this is all about the loud reading. Now the next reading is guided reading. Guided reading is a strategy that helps students to become a good reader. It involves a teacher and the student. It needs a lot of planning and organization from the part of the teacher in order to successfully implement guided reading so that it meets the need of all learners. It is used at the primary grades. Teacher divides the whole class in small groups and by forming groups, the teacher will provide necessary guidance to the students to learn different reading strategies. Guided reading sessions involves teacher and small groups. So from these lines it is clear that guided reading is nothing but a type of reading in which some guidance is needed from the side of the teacher when the students are reading something. And this type of reading is introduced at the primary stage when we are initiating the process of reading to the children. At that stage the teacher must remain with the reader. The teacher must provide the appropriate guidance to the students about the reading habits, about the word pronunciation, about the sentence reading and all about these things. So we can say that in guided reading teacher जो है वो जो उसकी क्लास है उसको छोटे ग्रुप्स में जो है वो बांट सकता है और छोटे ग्रुप्स में जो है वो जो रीडिंग का काम है वो करवाया जा सकता है और इसमें टीचर की गाइडेंस जो है वो बच्चों को जो है वो रहेगी क्योंकि टीचर की गाइडेंस के बिना जो है वो गाइडेड रीडिंग जो है वो नहीं करवाई जा सकती. तो इसमें प्रोसेस क्या रहेगा. व्हाट इज द प्रोसेस अडॉप्टेड फॉर गाइडेड रीडिंग. सबसे पहले स्टूडेंट्स शुड बी डिवाइडेड इनटू स्मॉल ग्रुप्स.
एंड टाइम ड्यूरेशन ऑफ गाइडेड लेसन शुड बी 15 to 20 मिनट्स, ये टाइम सेलेक्ट कर लेंगे। बेस्ट मटेरियल शुड बी सिलेक्टेड एंड ईच चिल्ड्रन ऑफ द ग्रुप मस्ट हैव अ सेपरेट कॉपी ऑफ लिटरेचर। अच्छा मटेरियल जो है वो रीडिंग के लिए बच्चों को देंगे, क्योंकि बिगिनर्स हैं तो ऑब्वियसली उनको एक इंटरेस्टिंग मटेरियल जो है वो देना पड़ेगा। और ग्रुप में ये इंश्योर करें कि हर एक बच्चे के पास जो है वो पढ़ने के लिए अपनी सेपरेट जो कॉपी है लिटरेचर की वो दी गई है। आफ्टर दैट टीचर विल रीड द टेक्स्ट फर्स्ट एंड विल इस्टेब्लिश द पर्पज ऑफ द मटेरियल। टीचर पहले जो है वो टेक्स्ट को पढ़ेगा। आफ्टर दैट टीचर विल इंट्रोड्यूस द वोकेबलरी एंड डिस्कस द आइडियाज। उसके बाद जो उस टेक्स्ट में जो वोकेबलरी है, जो डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, वो एक्सप्लेन करेगा और उस टेक्स्ट के पीछे क्या आइडिया है, क्या मीनिंग है, वो भी बच्चों को बताएगा। टीचर ऑब्जर्व्स द स्टूडेंट्स वाइल रीडिंग एंड शोस प्रॉम्प्ट करेक्शन इन प्रोनाउंसिएशन, पोस्चर एंड अदर रीडिंग हैबिट्स। इन पोस्ट रीडिंग सेशन टीचर विल आस्क द क्वेश्चन ऑफ कॉम्प्रिहेंशन फ्रॉम द गिवन टेक्स्ट एंड इन द लास्ट द टीचर विल गाइड टीचर विल प्रेज द एफर्ट्स ऑफ द चिल्ड्रन। सो गाइडेड रीडिंग में बेसिकली यही है कि बच्चे को छोटे ग्रुप्स में जो है वो बांट दिया जाए, हर एक को जो है वो एक कॉपी जो टेक्स्ट हमने सेलेक्ट किया है वो हर एक बच्चे को दे दिया जाए। उसके बाद जो है वो टीचर जो है वो टेक्स्ट को पढ़े, एक मॉडल जो है वो रीडिंग दे, और उसके बाद जो है वो बच्चे को अलोंग विद पढ़ने के लिए बोले। मींस कि जैसे टीचर जो है वो पहले बोल रहा है, उसके बाद जो है वो बच्चे उस चीज़ को फॉलो करें। तो इस तरह से एक लंबी जो है वो प्रैक्टिस देने के बाद फिर बाद में जब बच्चा जो है वो ठीक से पढ़ना समझ जाए चीज़ों को, उसके बाद जो है वो इंडिविजुअली हम बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट करें और इन बिटवीन जो है वो बच्चों को गाइड करता रहे टीचर। सो दिस इज कॉल्ड द गाइडेड रीडिंग। नाउ नेक्स्ट कम्स द शेयर्ड रीडिंग। शेयर्ड मीन्स रीडिंग इज डन बाय शेयरिंग द थिंग्स। फ्रॉम शेयर्ड रीडिंग इट इज क्लियर दैट इट इज एन इंस्ट्रक्शनल अप्रोच इन विच द टीचर एक्सप्लिटली मॉडल्स द स्ट्रेटजीज एंड स्किल्स ऑफ प्रोफिशिएंट रीडर्स। इन अर्ली चाइल्डहुड क्लासरूम्स शेयर्ड रीडिंग इन्वॉल्व्स अ टीचर एंड अ लार्ज ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन सिटिंग क्लोजली टुगेदर टू रीड एंड टू रीड एंड री रीड केयरफुली सिलेक्टेड लार्ज टेक्स्ट। शेयर्ड रीडिंग कैन ऑल्सो बी डन विथ स्मॉलर ग्रुप्स। तो शेयर्ड रीडिंग जो है वो भी ग्रुप में की जाएगी, छोटा ग्रुप भी बन सकता है और बड़ा ग्रुप भी बन सकता है। और इसमें जो टेक्स्ट जो पढ़ने के लिए यूज किया जा रहा है वो लार्ज फॉन्ट में जो है वो रहेगा। जो भी एक बुक हमने पढ़ने के लिए ली है वो काफ़ी बड़ी हो, उसका फॉन्ट जो है वो बड़ा हो, ताकि सभी बच्चे जो है वो उस उनको जो वो जो बुक है उस बुक का टेक्स्ट जो है वो दिखाई दे और उस टेक्स्ट को फिर जो है वो बार बार जो है वो रीड किया जाएगा। रीड एंड टू री रीड केयरफुली। तो बाय शेयरिंग टीचर भी बीच में पढ़ रहे हैं और बच्चे भी जो है वो बीच में पढ़ रहा है। तो इस तरह से जो है वो शेयर्ड रीडिंग जो है वो की जाएगी। शेयर्ड रीडिंग के बारे में मैरो ने बहुत सुंदर लिखा है। शेयर्ड रीडिंग यूजुअली बिगिंस विद अ टीचर रीडिंग फ्रॉम अ बिग बुक सो दैट एवरी वन कैन सी द टेक्स्ट स्टोरीज एंड कैन पार्टिसिपेट इन रीडिंग। फर्स्ट द टेक्स्ट इज रेड बाय द टीचर एंड द स्टूडेंट्स विल लिसन। द टीचर माइट यूज अ पॉइंटर टू डेमोन्स्ट्रेट। वेन द टेक्स्ट इज रेड बाय द टीचर फॉर मल्टीपल टाइम्स स्टूडेंट्स शुड पार्टिसिपेट बाय चैंटिंग और यूजिंग की वर्ड्स।
So from this definition, I think the meaning of shared reading is crystal clear. And from this definition, we can say that shared reading is nothing but a reading which is done by the teacher and by the students simultaneously. A big book is selected in which the text is given in a big font, and the teacher will give the model reading to the text, and the teacher will also use a pointer to demonstrate the different words given in a big book, in a large book. After that, the teacher will ask the students to read the text or read the words, and this way the meaning of the text and the meaning of the different things given in a particular paragraph will be explained by the teacher. So in this reading, students are provided many opportunities to listen the proficient readers and develop the reading skill and self-confidence. इसमें जो है वो बच्चे को हम जो बड़े जो प्रोफिशिएंट जो रीडर्स हैं, बड़े अच्छे-अच्छे जो रीडर हैं, उनको उनकी जो बुक्स हैं वो पढ़ाई जा सकती हैं, या उनको बुला करके उनके साथ जो है वो शेयर्ड रीडिंग की जा सकती है. पर्पस क्या है? व्हाट इज द पर्पस ऑफ शेयर्ड रीडिंग? टू प्रोवाइड स्टूडेंट्स विद एन एंजॉयबल एक्सपीरियंसेस, टू इंट्रोड्यूस देम टू अ वैरायटी ऑफ ऑथर्स, इलस्ट्रेटर्स एंड टेक्स्ट बुक्स. अलग अलग तरह की जो टेक्स्ट बुक हैं, जो अलग अलग ऑथर्स हैं, जो अलग अलग जो है वो लेखक हैं, उनसे जो है वो बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाया जा सकता है. टू टीच द स्टूडेंट्स द गुड रीडिंग हैबिट्स एंड टू मेक देम एबल टू बिकम अ गुड रीडर. एंड इन शेयर्ड रीडिंग वी टीच द थिंग्स सिस्टमैटिकली. And also through this type of reading, we teach the students how to be a good reader and writer in future. Now there is a process of shared reading. At the primary stage, teacher first encourages the children to read along. प्राइमरी स्टेज पे जो अध्यापक है वो बच्चों को अपने साथ पढ़ने के लिए एनकरेज करेगा, शेयरिंग करेगा एक तरह से. सेलेक्ट द फैमिलियर टेक्स्ट फॉर शेयर्ड रीडिंग इन द बिगनिंग. जो टेक्स्ट बच्चे ने पहले पढ़ा है वही टेक्स्ट जो है वो शुरू में रीडिंग के लिए जो है वो सेलेक्ट, शेयर्ड रीडिंग के लिए सेलेक्ट किया जाए. Teacher will encourage the children to read along, talking and answering questions. In upper grades, the teacher reads the text aloud. जब upper grade में हमने shared reading करनी है, तो teacher जो है वो text को जो है वो loudly पढ़ेगा. Teacher will read and reread the text and ask questions and focus on main points. बार बार text को पढ़ेगा और जो question उसमें आ रहे हैं वो भी जो है वो बच्चों से पूछेगा. वाइल रीडिंग फोकस विल ऑल्सो बी ऑन एनालिसिस, प्रिडिक्शंस, ग्रामर, पंक्चुएशन, वोकैबुलरी डेवलपमेंट, क्वेश्चनिंग, क्रिटिकल थिंकिंग, फ्लुएंसी, प्रोनंसिएशन, स्ट्रेस एंड इंटोनेशन. मीन्स कि स्पीकिंग रीडिंग में जो भी चीज़ें जो हैं वो हमें ध्यान में रखनी है, या रीडिंग से जिन जिन चीज़ों की डेवलपमेंट हमने करनी है वो बीच में जो है वो बच्चों से पूछनी है, एंश्योर करनी है कि क्या बच्चों को वो चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं. उसमें जो टेक्स्ट है उसका एनालिसिस हो सकता है कि टेक्स्ट को बच्चा कितना समझ पा रहा है, उसमें जो ग्रामेटिकली जो चीज़ें यूज़ हुई हैं वो कितनी समझ रहा है, पंक्चुएशन से उसका क्या जो है वो समझ चीज़ों को कर रहा है कि जहाँ डिफरेंट पंक्चुएशन मार्क्स हैं, वेदर द स्टूडेंट्स इज यूजिंग और रीडिंग एज पर द गिवन पंक्चुएशन मार्क्स,
और वोकैबुलरी डेवलपमेंट, वेदर द स्टूडेंट्स आर अंडरस्टैंडिंग द डिफिकल्ट वर्ड्स एंड एडिंग दोज वर्ड्स इन देयर वोकैबुलरी. व्हाट इज व्हाट द स्टूडेंट इज क्रिटिकली थिंकिंग अबाउट द पैराग्राफ, हमने उसकी फ्लुएंसी जो है वो चेक करनी है, प्रोनाउंसिएशन चेक करनी है, और रीडिंग में स्ट्रेस और इंटोनेशन, ये सारी चीज़ें जो है वो शेयर्ड रीडिंग में जो है वो अध्यापक साथ साथ में जो है वो बच्चों की चेक भी करेगा, और जहाँ पे जो है वो करेक्शन की ज़रूरत है तो वहाँ पे टीचर जो है वो उन चीज़ों को सिखाएगा भी और करेक्ट भी करेगा. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द टाइप्स ऑफ रीडिंग. सो टुडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द मीनिंग ऑफ रीडिंग एंड द टाइप्स ऑफ रीडिंग, जिसमें हमने साइलेंट रीडिंग, लाउड रीडिंग, शेयर्ड रीडिंग एंड गाइडेड रीडिंग के बारे में जाना.